अब कालू अचार को देखकर बहुत खुश हो जाता है और अचार को लेकर अपनी गोरी कौवी के पास जाने लगता है। तभी रास्ते में उसे चील मिलती है। अरे कालू रुको, तुमने मेरे बाग से नींबू की चोरी की है? नहीं चील दीदी, मैंने नींबू की चोरी नहीं की है। तुम आजकल झूठ भी बोलने लगे हो। लाओ ये अचार मुझे दे दो। नहीं चील दीदी। हे भगवान, मेरे वीडियो को जो लाइक